नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल मैथ्स वर्ल्ड पर। दोस्तों, बिहार एसएससी के टाइपिंग के रिगार्डिंग एक बहुत ही बड़ा ऑफिशियल अपडेट आज के डेट में आ चुका है। तो दोस्तों, इस अपडेट में आप लोगों के लिए क्या कहा गया है ये मैं आपको अच्छे तरीके से समझा करके बताऊंगा। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको सारी जानकारी दूंगा जो कि इस नोटिफिकेशन, इस आवश्यक सूचना में कहा गया है, जो कि आप लोगों को सारा चीज समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले देखिए, ये नोटिस जो है सो बिहार कर्मचारी चयन आयोग के तरफ से नोटिस दिया गया है और ये आवश्यक सूचना है। ठीक है, ये स्टूडेंट के लिए आवश्यक सूचना है जो टाइपिंग देने वाले हैं। आगे देखिए, ज्ञापांक 1295। ठीक है, ज्ञापांक नंबर कितना है? 1295 और दिनांक है आज का 18/6/2021 के। आज के डेट में यह नोटिफिकेशन आया है बिहार एसएससी के ऑफिशियल वेबसाइट पर, आपको मिल जाएगा। वहां पर भी आप लोग जाकर के इसको देख सकते हैं। ठीक है, इसमें कहा गया है कि विज्ञापन संख्या 060601114, यानी कि ये विज्ञापन संख्या बिहार एसएससी इंटर स्तरीय का विज्ञापन संख्या है। प्रथम इंटर स्तरीय संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2014 की मुख्य परीक्षा के उपरांत कोटिवार न्यूनतम अर्हतांक के आधार पर योग्य पाए गए अभ्यर्थियों को सूचित किया जाता है कि उनके लिए आयोग द्वारा टंकन और आशुलेखन जांच परीक्षा शीघ्र आयोजित की जाएगी। ठीक है, आपकी परीक्षा शीघ्र ही आयोजित की जाने वाली है, अब इसमें देर नहीं किया जाएगा। ठीक है, टंकन आशुलेखन जांच परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण बिंदु निम्नवत है। यहाँ पर कुछ बिंदु दिए हुए हैं जिसको कि हम आपको अच्छे तरीके से समझा देंगे। चलिए देखिए, फर्स्ट नंबर पॉइंट में क्या कहा गया है। टंकन यानी कि टाइपिंग टेस्ट जो है अंग्रेजी एवं हिंदी कंप्यूटर पर ली जाएगी। दोस्तों, यहाँ पर टाइपिंग टेस्ट जो है वो अंग्रेजी हो या हिंदी हो, दोनों को कंप्यूटर पे लिया जाएगा। लेकिन यहाँ पे ये क्लियर नहीं किया गया है कि आपको एक पेज दिया जाएगा जिसमें कि टाइपिंग का पैराग्राफ लिखा हुआ रहेगा, या एक एप्लीकेशन पर, सॉफ्टवेयर पर लिया जाएगा जिसमें कि आपके स्क्रीन पर ही पैराग्राफ आएगा। ये इसमें क्लियर नहीं किया है, लेकिन ये क्लियर जरूर किया है कि आपकी जो परीक्षा होगी वो टाइपराइटर पर नहीं होगी, कंप्यूटर पर होगी। ठीक है, ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अब अगला पॉइंट देखते हैं। 2 नंबर पॉइंट में देखिए क्या कह रहा है कि हिंदी टंकन जांच परीक्षा में मंगल फॉन्ट, यहाँ पर फॉन्ट कौन सा है? मंगल है। और कीबोर्ड कौन सा है? रेमिंगटन गेल कीबोर्ड का लेआउट का प्रयोग किया जाएगा। ये चीज आपको समझ में आ गया। मंगल फॉन्ट और रेमिंगटन गेल का जो कीबोर्ड लेआउट है उसका प्रयोग किया जाएगा। ये मंगल फॉन्ट के बारे में तो आप लोगों को पहले से जानकारी थी, क्योंकि मंगल फॉन्ट के बारे में तो नोटिफिकेशन पहले ही बीएसएससी के द्वारा दे दिया गया था। लेकिन ये आपको क्लियर यहाँ पर हो गया कि रेमिंगटन गेल जो है कीबोर्ड लेआउट, इसका आपको इसी पर आपको एग्जाम लिया जाएगा। देखिए थर्ड पॉइंट में क्या कह रहा है कि हिंदी टंकन जांच परीक्षा में अभ्यर्थियों को 30 वर्ड प्रति मिनट, 30 शब्द प्रति मिनट की गति से 300 शब्दों को 10 मिनट में टंकित करना अनिवार्य है। दोस्तों, यहाँ पर स्पीड क्लियर कर दिया गया है। आपको हिंदी टाइपिंग में स्पीड 30 WPM मांग रहा है, लेकिन यहाँ पर यह क्लियर नहीं किया है कि आपकी एक्यूरेसी कितनी होनी चाहिए। 10% आपकी जो 10% गलती है वो माफ होगी कि नहीं होगी, कितने परसेंट एक्यूरेसी चाहिए, 90% प्लस एक्यूरेसी वाले स्टूडेंट को सेलेक्ट किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा, ये आपको यहाँ पर क्लियर नहीं किया है। चलिए 4 नंबर पॉइंट में क्या कह रहा है वो देखिए कि अंग्रेजी टंकन जांच परीक्षा में टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट, यहाँ पर देखिए अंग्रेजी टंकन का भी यहाँ पर फॉन्ट दे दिया गया है। टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट में आपका एग्जाम होगी। ठीक है, और इसमें जो कीबोर्ड लेआउट होगा वो क्वेर्टी कीबोर्ड लेआउट जो है सो इसमें प्रयोग किया जाएगा। ठीक है, ये भी आपको क्लियर हो गया। यहाँ पर आपको 4 नंबर पॉइंट के बारे में इससे पहले आपको कोई जानकारी नहीं दी गई थी, जो कि आपको जानकारी अभी मिल रही है कि अंग्रेजी टंकन जो है सो टाइम्स न्यू रोमन फॉन्ट और जो कीबोर्ड लेआउट है वो क्वेर्टी कीबोर्ड लेआउट पर आपका एग्जाम लिया जाएगा। ठीक है, 5 नंबर पॉइंट देखिए, इसमें क्या कह रहा है कि अंग्रेजी टंकन जांच परीक्षा में 35 शब्द प्रति मिनट, आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट लाइन है ये, 35 वर्ड प्रति मिनट की गति से 10 मिनट में 350 वर्ड को आपको टंकित करना अनिवार्य है। और लेकिन यहाँ पर यह क्लियर नहीं किया है कि एक्यूरेसी कितना % होना चाहिए। ठीक है,
एक्यूरेसी के बारे में आपको कुछ नहीं बताया गया है। चलिए आगे का पॉइंट देखते हैं। आगे का पॉइंट 6 नंबर पॉइंट में क्या कह रहा है, आशु लेखन जांच परीक्षा में हिंदी श्रुति लेखन हेतु 80 शब्द प्रति मिनट की गति से कुल 320 शब्दों को 4 मिनट में 1 मिनट अतिरिक्त समय प्रारंभ में लेखापन जांच डिक्टेशन लेख की अवधि में आयोग द्वारा उपलब्ध कराए गए नोटबुक में संकेत लिपि में लिखना आवश्यक होगा। आपको देखिए 1 मिनट एक्स्ट्रा दिया जाएगा इसमें, और आशु लेखन यानी कि जो श्रुति लेखन, हिंदी श्रुति लेखन यानी कि आपको बोला जाएगा और सुनकर के आपको लिखना रहेगा। इसमें आपको 80 वर्ड प्रति मिनट है, ठीक। और 4 मिनट का आपको एग्जाम हो जिसमें 320 वर्ड आपको लिखना रहेगा, और 1 मिनट एक्स्ट्रा आपको दिया जाएगा जो कि आयोग द्वारा जो नोटबुक उपलब्ध कराया जाएगा उसमें संकेत लिपि में आपको आवश्यक रूप से लिखना होगा। श्रुति लेखित लेखांशों के टंकन हेतु कुल 20 मिनट यानी कि 2 मिनट अतिरिक्त समय टंकन प्रारंभ करने की पूर्व शुद्धि हेतु देय होगा। अभ्यर्थियों को निर्देश दिया जाता है कि अद्यतन सूचना हेतु आयोग के वेबसाइट www.bssc.br.nic.in पर सतत अवलोकन करते रहें। यानी कि आगे का कोई भी सूचना आगे वेबसाइट पर आपको दे दिया जाएगा। इसके लिए करेक्ट वेबसाइट का आप लोग सतत अवलोकन करते रहिएगा। और सचिव बिहार कर्मचारी चयन आयोग पटना। ठीक है दोस्तों, काफी खुश करने वाला ये अपडेट आया है उन अभ्यर्थियों के लिए जिन्होंने काफी मेहनत करके प्री और मेंस क्वालिफाई किया था और टाइपिंग के लिए वेट कर रहे थे, उनके लिए काफी खुश कर देने वाला ये न्यूज है। ठीक है दोस्तों, तो चलिए दोस्तों आगे का अपडेट मैं ऐसे देते रहूंगा। ठीक है, चलिए फिर मिलते हैं। बाय बाय, टेक केयर, बेस्ट ऑफ लक।